हेलो दोस्तों, तो ये मेरे कबूतर हैं। आप देख सकते हो कितने खूबसूरत हैं। तो ये एक छोटा सा बच्चा है जो अभी छोटा है। तो ये अभी खाना नहीं खा रहा है। तो इसका दूसरा भाई भी है, आपको मैं दिखाऊंगा, लेकिन वो यहाँ से भागेगा। तो देख सकते हो कि कैसे भागा है। तो अब इसको बाप खाना देता है। तो आप देख सकते हो कितनी खूबसूरत से इसको खाना खिलाता है। तो भाई, आप वीडियो में बने रहे तो आप देख सकते हो ये वीडियो। अगर आपको ये अच्छा लगेगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना।